بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم وقال تعالى وَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ كُلُّ لَحْمٍ نَبَتَ مِنَ السُّحْتِ كَانَتِ النَّارُ أَوْلَى بِهِ وَقَالَ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ لَا يَدْخُلُ الْجَنَّةَ جَسَدٌ غُزِيَ بِالْحَرَامِ سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ہر آدمی کے لب پہ بس اتنا سوال ہے ہر آدمی کے لب پہ بس اتنا سوال ہے کتنا کما رہا ہے تو اور کتنا مال ہے کیسا یہ روگ لگ گیا میری قوم کو کیسا یہ روگ لگ گیا میری قوم کو یہ پوچھتا کوئی نہیں کہ کیا روزی حلال ہے قابل صد احترام بزرگو آج انشاءاللہ حلال کمائی کی فضیلت اور اہمیت کے تعلق سے ہم گفتگو کریں گے اور ہم حرام کمائی کے نقصانات آپ کے سامنے بیان کریں گے انشاءاللہ بس آپ سنتے رہیے اور اللہ سے دعا کرتے رہیے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو تمام باتوں پر سننے کے بعد عمل کی توفیق عطا فرما دے انشاءاللہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں مکمل طور سے گفتگو کرنے کی کوشش کی جائے گی محترم حضرات جس طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے تمام کے تمام انسانوں پر اس بات کو فرض کیا ہے کہ وہ اللہ کی عبادت کرے اللہ کی معرفت حاصل کرے اللہ کی بندگی کرے بالکل اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے تمام کے تمام انسانوں پر اپنے بندوں پر حلال طریقے سے روزی کمانے کو بھی فرض قرار دیا ہے چنانچہ سورہ جمعہ کی آیت نمبر 10 میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ کہ جب نماز جمعہ پوری ہو جائے تو تم لوگ زمین میں پھیل جاؤ اللہ تعالیٰ کا فضل یعنی حلال روزی تلاش کرو اور اللہ تعالیٰ کو کثرت سے یاد کرتے رہو یقیناً تم لوگ کامیاب ہو جاؤ گے حلال روزی حاصل کرنے کے لیے ہر انسان محنت کرتا ہے کوشش کرتا ہے اپنی پوری کی پوری ہمت کو جھونک دیتا ہے پسینہ پسینہ ہو جاتا ہے اور ہونا بھی چاہیے اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے رسولوں اپنے پیغمبروں اپنے نبیوں کو بھی حلال روزی کھانے کا حکم دیا تھا ان کو تلقین کی تھی چنانچہ قرآن کریم میں سورہ مؤمنون کی آیت نمبر 51 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا انی بما تعملون علیم اے رسولو تم پاک چیزوں کو کھایا کرو اور نیک اعمال کرتے رہا کرو بے شک تم لوگ جو بھی کرتے ہو میں اس کو اچھی طریقے سے جانتا ہوں چنانچہ تاریخ بتلاتی ہے کہ تمام انبیاء کرام اور تمام پیغمبر علیہم السلام دین کی دعوت کا فریضہ انجام دیتے اور ساتھ ساتھ خود اپنی محنت و مشقت سے حلال روزی کماتے تھے حلال طریقے سے روزی کما کر کھایا کرتے تھے حدیثوں کی کتابوں کے اندر رسولوں اور نبیوں کے مختلف پیشوں اور محنتوں کا تذکرہ ملتا ہے چنانچہ بخاری شریف میں 543 نمبر کی ایک حدیث ہے حضرت مقدام بن معدی کرب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انسان جو روزی کھاتا ہے اس میں سب سے بہترین روزی وہ ہے جو وہ اپنے ہاتھوں کی کمائی سے محنت کر کے کھاتا ہے اور اللہ کے نبی حضرت داؤد علیہ السلام اپنے ہاتھوں سے روزی کما کر کھایا کرتے تھے آپ کو معلوم ہوگا تاریخ بتلاتی ہے کہ خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی تجارت کرتے تھے محنت و مشقت کرتے تھے اپنے ہاتھوں کی کمائی سے حلال روزی کھایا کرتے تھے جس کے لیے آپ نے نبوت سے پہلے الحمدللہ تجارتی اسفار بھی کیے اور نبوت ملنے کے بعد دعوت و تبلیغ والی محنت میں مشغولیت کی وجہ سے آپ نے تجارتی اسفار تو نہیں کیے مگر آپ تجارت میں باضابطہ حصہ لیا کرتے تھے
इस बात से हमको ये समझ लेना चाहिए और इस बात से अंदाजा होता है कि अपने हाथों से कमाना और हलाल रोजी के लिए मेहनत और मशक्कत करना कितना जरूरी है। बुजुर्गों और दोस्तों, जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबियों और रसूलों को हलाल रोजी खाने का हुक्म दिया है, इसी तरीके से तमाम के तमाम लोगों को, आम बंदों को भी हलाल रोजी खाने का हुक्म दिया है। चुनाचे अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह बकरा की आयत नंबर 172 में इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीन आमनू कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम वश्कुरू लिल्लाह इन कुंतुम इय्याहु ताबुदून। ए ईमान वालों, जो पाकीज़ा चीज़ें हमने तुमको अता की हैं उनमें से जो चाहे खाओ, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करो अगर तुम वाकईतन, अगर तुम सचमुच उसी की इबादत करते हो। इस आयत में अल्लाह तबारक व ताला ने ईमान वालों को पाकीज़ा चीज़ें खाने का हुक्म दिया। मालूम हुआ कि अगर कोई चीज़ पाकीज़ा और तय्यब नहीं है बल्कि वो नापाक है, गंदी है, तो उसका खाना मुसलमान के लिए जायज़ नहीं है, हराम है, सरासर हराम है। मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, अल्लाह तबारक व ताला ने मेहनत और मशक्कत से कमाने का हुक्म इसलिए फरमाया है ताकि अल्लाह के बंदे किसी के सामने हाथ ना फैलाएं, ताकि अल्लाह के बंदे अपने हाथों को फैला फैला कर अपने आप को मांगने का आदी ना बनाएं, अपने आप को मंगता ना बनाएं, अपने आप को जलील और रुसवा करते ना फिरें। जो लोग मांगने का अपने आप को आदी बना लेते हैं वो लोग अल्लाह की नज़रों में पसंदीदा नहीं है, अल्लाह उनको पसंद नहीं फरमाता, बल्कि ऐसा करने वालों के लिए सख्त वईदें वारिद हुई हैं। बुखारी शरीफ में हदीस नंबर 1412 में हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कसम है उस जात की जिसके कब्जे में मेरी जान है, तुम में से कोई शख्स कुल्हाड़ी से लकड़ी काट कर लकड़ियों का गट्ठर अपनी पीठ पर लाद कर लाए और उसको बेचे, ये उसके लिए उससे बेहतर है कि वो लोगों से मांगे, लोग उसे दें या मना कर दें। इसी तरह एक और रिवायत है जिसको अबू दाऊद रहमतुल्लाहि अलैह ने अबू दाऊद शरीफ में जिक्र फरमाया है कि हज़रत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक मर्तबा एक अंसारी सहाबी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने अपनी परेशानी बयान की, उन्होंने अपनी लाचारी और मोहताजगी को बयान किया, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे पास क्या क्या सामान है। उन सहाबी ने कहा, उन अंसारी सहाबी ने कहा कि अल्लाह के नबी, मेरे पास एक कंबल है जिसको मैं ओढ़ भी लेता हूँ, जिसको मैं बिछा भी लेता हूँ, और एक मेरे पास प्याला है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जाओ कंबल भी लेकर के आओ, उस प्याले को भी लेकर के आओ। वो अंसारी सहाबी कंबल भी लेकर के आ गए और उस प्याले को भी लेकर के आ गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम के तमाम सहाबा इकराम से फरमाया कि बताओ इन सामान को कौन खरीदना चाहता है। एक सहाबी ने उठ करके कहा, अल्लाह के नबी, मैं इसको एक दिरहम के इवज खरीदना चाहता हूँ। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि कोई और है जो इसको खरीदना चाहता है। एक और सहाबी खड़े हुए, उन्होंने कहा कि दो दिरहम के इवज में इसको खरीदना चाहता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो दो दिरहम उन अंसारी सहाबी के हवाले किए और फरमाया कि एक दिरहम के बदले खाने का सामान खरीद कर घर वालों को दे दो और एक दिरहम की एक कुल्हाड़ी खरीद कर मेरे पास लाओ। वो अंसारी सहाबी दूसरे दिरहम के बदले एक कुल्हाड़ी खरीद कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुबारक हाथों से उसमें हत्ता लगाकर फरमाया कि जाओ जंगल में लकड़ियां काटो और लकड़ियां काट कर उसको लाद कर बेचना शुरू कर। जब 15 दिन हो जाए तो मेरे पास वापस आना। 15 दिन के बाद वो अंसारी सहाबी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और उस वक्त तक 10 दिरहम कमा चुके थे, जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे इरशाद फरमाया था कि इस तरह कमा कर खाना तुम्हारे लिए इससे बेहतर है कि तुम लोगों से मांगते फिरो और कयामत के दिन तुम्हारा चेहरा दागदार हो जाए। मुसलमानों, हम याद रखें कि जिस तरह इस्लाम ने हाथ से कमाने की मेहनत मजदूरी करके खाने की हिम्मत अफजाई की है, इसी तरह खाली रहकर हाथ फैलाने की, लोगों से मांगने की ममानअत की है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मांगने वालों के लिए वईद बयान फरमाई है। चुनाचे बुखारी शरीफ में हदीस नंबर 1474 में हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स
मांगने की आदत डाल लेता है, अपने आप को मांगता बना लेता है और लोगों से मांगता फिरता है, वो कयामत के दिन इस हाल में आएगा कि उसके चेहरे पर गोश्त का टुकड़ा भी नहीं होगा। मुअज्जज सामईन, जब इंसान मेहनत करने का इरादा कर लेता है, हलाल कमाने की नीयत कर लेता है, तो अल्लाह ताला भी उसकी मदद फरमाते हैं। आप इसका अंदाजा उस वाकये से लगा सकते हैं जिसको किताबों में जिक्र फरमाया गया कि मक्का से हिजरत करके जो लोग मदीना आए थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसारी सहाबियों से ये फरमा दिया था कि ये मुहाजरीन जो लोग मक्का से हिजरत करके जो लोग मदीना पहुंचे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहाजरीन को और अंसारियों को एक जगह बिठाकर, एक जगह मिलाकर उनकी मुलाकात कराई थी, भाईचारा कराया था, जिस पर अंसारी सहाबी ने उन मुहाजरीन के कयाम व ताम में उनकी मदद फरमाई थी। उन हिजरत करने वालों में हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी थे, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको हजरत साद बिन रबी का भाई बनाया, जिस पर उन्होंने कमाल उखुव्वत और आला दर्जे के भाईचारे का मुजाहिरा किया और अपना आधा बाग हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ी अल्लाह अन्हु को पेश कर दिया, मगर हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ ने हजरत साद बिन रबी का शुक्र अदा किया और उनका माल उनको वापस कर दिया और कहा कि मुझे रास्ता बता दीजिए बाजार का, मुझे बाजार का रास्ता बता दीजिए। चुनाचे हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ बाजार गए और घी और चमड़ा खरीद कर बेचने लगे। मुफ्त का माल लेने के बजाय आपने मेहनत और तिजारत करने को पसंद फरमाया। चुनाचे धीरे धीरे उनका कारोबार बढ़ता गया बढ़ता गया। अल्लाह ताला ने उनके कारोबार में इतनी बरकत अता फरमाई कि मदीने के बड़े बड़े बिजनेसमैन में उनका शुमार होने लगा। किताबों के अंदर लिखा जाता है, मुअर्रिखीन लिखते हैं कि एक वक्त ऐसा भी आया कि जिहाद के मौके पर हज़ारों दीनार और कहत साली वगैरह के वक्त आप सैकड़ों लदे हुए ऊँट अल्लाह के रास्ते में सदका करने लगे। ये है मेहनत करने और हलाल तरीके से कमाई करने का फ़ायदा। लेकिन अगर हम हराम तरीके से कमाई करेंगे, नाजायज़ दौलत का इस्तेमाल करेंगे, तो हम याद रखें हमारी नमाजें भी कबूल नहीं होगी। एक रिवायत के अंदर जो ज़ईफ़ रिवायत है, फरमाया गया जिसने 10 दिरहम का कोई कपड़ा ख़रीदा और उनमें 1 दिरहम हराम का था, तो जब तक वो कपड़ा उसके बदन पर रहेगा तब तक अल्लाह ताला उसकी एक नमाज भी कबूल नहीं फरमाएगा। एक हदीस में तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ तक इरशाद फरमाया, हर वो गोश्त और वो बदन जो हराम के माल से पला बढ़ा हो वो जन्नत में नहीं जाएगा, दोज़ख़ की आग उसकी ज़्यादा मुस्तहिक है। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। मुसलमानों, हराम माल खाने का एक नुकसान ये भी होता है कि इंसान की दुआएं कबूल नहीं होती। इसलिए अगर हम हराम तरीके से कमाई कर रहे हैं तो कल कयामत के दिन उसके बारे में हमें जवाब देना पड़ेगा। जैसा कि तिर्मिज़ी शरीफ में हदीस नंबर 2416 की एक रिवायत है, हदीस है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, कयामत के दिन जब तक बंदे से 4 सवालात नहीं कर लिए जाएंगे तब तक वो अपनी जगह से नहीं हिल सकता। नंबर 1, अल्लाह पूछेगा कि बतलाओ हमने तुम्हें ज़िंदगी दी थी कहाँ खर्च की। नंबर 2, बतलाओ हमने तुम्हें इल्म दिया था तुमने उस पर कितना अमल किया। नंबर 3, हमने तुम्हें माल दिया था बतलाओ तुमने उसको कैसे कमाया था और कहाँ खर्च किया था। नंबर 4, हमने तुम्हें जिस्म दिया था बतलाओ तुमने उसको कहाँ लगाया था। मुअज़्ज़ज़ सामईन, अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करो कि अल्लाह तबारक व तआला हम सबको हलाल कमाई की और जायज़ खाने की तौफीक नसीब फरमाए और हराम कमाई और नाजायज़ खाने से अल्लाह ताला हमारी मुकम्मल हिफाजत फरमाए। आमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।